नमस्कार। आज हम बात करेंगे कि मेश वर्सेस नॉन मेश रिपेयर हर्निया के लिए उसके क्या प्रोज एंड कॉन्स होते हैं। किसी भी हर्निया का स्टैंडर्ड ऑफ केयर जो ट्रीटमेंट है वो सर्जरी मेश के साथ ही होती है। इसका फायदा ये है कि एक टेंशन फ्री रिपेयर होती है जिसका रिजल्ट बहुत अच्छा होता है और दोबारा हर्निया होने का चांस यानी कि रिकरेंस का चांस बहुत कम है। नॉन मेश रिपेयर रूटीनली नहीं किया जाता है। ये तभी किया जाता है अगर किसी पेशेंट की सर्जरी जो है वो किसी कंटेमिनेटेड फील्ड में हो रही है या कोई इन्फेक्शन है, तो उस केस में हम एक फॉरेन बॉडी अंदर इम्प्लांट नहीं कर सकते, तो हमें नॉन मेश रिपेयर जिसमें टिश्यू रिपेयर की जाती है वो किया जाता है। बट ज्यादातर मेश रिपेयर ही हर्निया सर्जरी में एक स्टैंडर्ड ऑफ केयर है। थैंक यू।